आज समय मिला तो शब्दों की पोटली की कठान फिर खोलने का मन हुआ और सामने नजर आई एक कविता जो मैंने वर्ष 2011 में लिखी थी। शीर्षक था बसंत। बसंत को हम संज्ञा देते हैं ऋतु की और साथ ही देते हैं उम्र की भी कि कितने बसंत आपने देख लिया। तो उसी को ध्यान में रखते हुए एक कविता लिखी थी बसंत। मैं पेश करता हूं आपका मित्र डॉक्टर अनुपम शर्मा। बसंत दर बसंत कुल बसंत घटता गया, बसंत दर बसंत कुल बसंत घटता गया। मैं खुश होता रहा और जीवन बढ़ता गया। मैं खुश होता रहा कि कविता हूं लिख रहा, पर जो घट रहा था उसे शब्दों में गढ़ता गया। बसंत दर बसंत कुल बसंत घटता गया। मैं खुश होता रहा और जीवन बढ़ता गया। जिम्मेदारियां बहुत जल्दी आ गई थीं, कारण पिताजी का असमय जाना था। बचपन पूरी तरीके से ऐसा लगता है मैं जी नहीं पाया और जिम्मेदारियां ऐसी रहीं कि जवानी कहें या यौवन कहें, कुछ कब बीता या कब ज्यादा आगे बढ़ गए उम्र से वो पता नहीं चला। तो कुछ शब्द इसी के आगे थे कि किलकारियों भरता बचपन बरबस याद आता है। यौवन कब बीत गया समझ नहीं आता है। मैं समझने और समझकर खुद को समझाने के फेर में रह जाता हूं और हर बसंत चुपचाप पतझड़ सा यूं ही गुजर जाता है। बसंत दर बसंत कुल बसंत घटता गया। मैं खुश होता रहा और जीवन बढ़ता गया। उल्लास के पर्व अमिट छाप छोड़ जाते हैं, पर वक्त के अनवरत थपेड़ों में धुंधले पड़ जाते हैं। मैं सूखे दरख्त के मानिंद चुपचाप असहाय खड़ा सा देखता और सहता रह जाता हूं और हर लम्हा सूखे पत्तों के मानिंद ढहता चला जाता है और हर बसंत गुमनाम सा कहीं गुम जाता है। बसंत दर बसंत कुल बसंत घटता गया। मैं खुश होता रहा और जीवन बढ़ता गया। बसंत दर बसंत कुल बसंत घटता गया। मैं खुश होता रहा और जीवन बढ़ता गया।